दोस्तों ट्रैक्टर की ट्रॉली का टायर कैसे पंचर बनाते हैं आप थोड़ा देखिएगा। मैं बता रहा हूँ। पहले इसका कड़ा खोलेंगे। कड़ा को बाहर करेंगे। रोकने अपन दवाई चालू हो गई। चल जाएंगे देखिएगा किस तरह कड़ा बाहर करते हैं। बहुत मेहनती काम होता है दोस्तों, खासतौर करके ट्रैक्टर की ट्रॉली का पंचर बनाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। देखिए कड़ा कैसे बाहर करते हैं। इसको अलग किया और ये मार दिया, ये बाहर हो गया। तो इसकी डिस्क को बाहर करना है दोस्तों। इनको पकड़ेंगे और दूसरी डिस्क को ऐसे पकड़ देंगे और उसके बाद पुश कर दो। इसने डिस्क को छोड़ दिया टायर ने। अब डिस्क को बाहर निकालेंगे एक पैर से और हाथ से पकड़ के। देखिए ये मेहनत लगती है। ये बाहर निकल गया। अब इसका ट्यूब बाहर करेंगे, निकालेंगे। फिर इसके हाथ में हवा भरेंगे और फिर इसका पंचर चेक करेंगे। ये इसका पंचर है दोस्तों। ये पंचर के ऊपर पंचर है, काफ़ी बड़ा पंचर है। तो एयर ग्राइंडर से डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे इसकी अच्छी तरह से। क्योंकि पूरा पंचर खोलेंगे तो हमें बहुत समय लगेगा और पकने में भी काफ़ी टाइम लगेगा। जितनी जगह उतनी जगह पंचर को ऑल ओवर रिपेयर कर देंगे। ये पहली बार पंचर सही से रिपेयर नहीं हुआ था, इसलिए लीक हो गया। तो सॉल्यूशन लगाएंगे इस पर। सॉल्यूशन को अच्छी तरह इस पर मसल लेंगे। अब इस पर कच्ची रबड़ लगाएंगे, 2-3 लेस इसके लगा देंगे और अब इसको पंचर मशीन पर पकने के लिए रख देंगे, गर्म करने के लिए। इसमें करीब 15 से 20 मिनट लगते हैं। मशीन पर रख दिए, 15-20 मिनट हो गए। अब इसको देखिए दोस्तों पंचर की क्वालिटी। ये पंचर कभी लाइफ में लीक नहीं हो सकता है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। ये देखिएगा, ये देखिए ये पंचर कभी लीक नहीं होगा। अब जाके इस टायर को ये हमारे भैंस की क्वालिटी पंचर की। टीम को जैसी तरह फिट किया। बता के अब फिर से वही प्रोसेस करना टायर को। इसका कड़ा निकालेंगे। ज़्यादा करके कढ़ाई का सामने कढ़ाई का मुँह रखते हैं। ज़्यादा करके लोग ऐसे ही रखते हैं। ये देखिए कड़ा बैठाना बहुत आसान है। किसी लोगों को कड़ा नहीं बैठता। ट्रॉली कुछ करते नहीं है, कड़े को बड़ी आसानी से बैठाना पड़ता है, बहुत सावधानी के साथ। अब आके कंप्रेसर की हवा बना लेंगे। इंजन है दोस्तों, इस इंजन इसका भी वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा नेक्स्ट टाइम। बहुत अच्छा इंजन है, देखिए और भी भाई वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। बाय दोस्तों।